ਹੁਣ ਵੀ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਝ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣੀਆਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਲੜਕੀ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਸਾਥ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਮੈਂ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਦਾ ਮਾਸਟਰ ਜੀ ਹੋਰਾਂ ਦਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਦਾ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ, ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿਫਤ ਕਰੀ ਜਾਣ ਡਿਆ। ਮੈਂ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਘਾਟ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਦਾ ਕਿ ਜੋ ਉਹ ਪਰਨ ਕਰਨਗੇ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਛੇੜਨਾ ਨਹੀਂ, ਗੱਲ ਨੂੰ ਉਹ ਸਮਝਣਗੇ ਤੇ ਉਹ ਇਸ ਲੜਕੀ ਸਾਡੀ ਬੇਟੀ ਨਾਲ ਪੂਰਾ ਕਰਨਗੇ। ਦੂਜਾ ਨੰਬਰ ਬੀਬੀ ਮਿੰਦੋ, ਭਾਈ ਤੀਰਾ ਜੀ, ਇਹ ਪੂਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੇਟੇ ਦਾ ਮਾਮਲਾ, ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਮੈਂ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਦਾ ਕਿ ਇੱਥੇ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਆਣ ਕੇ ਸੋਇਆ ਕਰਨਗੇ। ਘਰੇਲੂ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ, ਬੋਲੋ, ਘਰੇਲੂ ਗੱਲਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ। ਅੱਗੇ ਸੁਣੋ, ਜਦ ਇਹ ਬੱਚਾ ਇਸ ਧਰਤੀ ਤੋਂ ਜਾਂਦਾ, ਮਤਲਬ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਬਾਈਬਲ 'ਚ ਆਇਆ ਹੈ, ਪੜ੍ਹੀਏ, ਸੁਬਾਹ ਕੁੜੀ ਨੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਵਾਈ 2:30 ਵਜੇ। ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕੀ ਗੱਲ, ਇਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਮਤਲਬ ਖੁਸ਼ਖੁਸ਼ੀ ਜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, ਸੁਬਾਹ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਫੋਨ ਕੀਤਾ, ਭਾਈ ਜੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਫਿਰ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕੀਤੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਘਰ ਆਓ, ਮੈਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਘਰ ਆਇਆ, ਪਰ ਮੇਰੇ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਹ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਲੈ ਗਏ ਸੀ। ਪਰ ਸਮਾਂ ਬੀਤ ਗਿਆ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ। ਕੋਈ ਜਦੋਂ ਭਾਵੇਂ ਰਾਜਾ ਹੋਵੇ, ਮਹਾਰਾਜਾ ਹੋਵੇ, ਗਰੀਬ ਹੋਵੇ, ਅਮੀਰ ਹੋਵੇ, ਕੁਝ ਵੀ ਹੋਵੇ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਮੌਕਾ ਆ ਗਿਆ, ਤੁਹਾਡਾ ਪੈਸਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਸੋਨਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਚਾਂਦੀ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ। ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਕਿ ਦੇ ਸਕਦੀ ਨਹੀਂ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਫਿਰ ਅਮੀਰ ਤੇ ਮਰਨ ਨਹੀਂ ਨਾ। ਪਰ ਬਾਈਬਲ ਬੋਲਦੀ ਹੈ ਉਪਦੇਸ਼ਕ 3 ਵਾਰ, ਪਹਿਲੀ ਹੈ, ਪੜੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ, ਹਰੇਕ ਕੰਮ ਦਾ ਇੱਕ ਸਮਾਂ ਹੈ। ਕਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ? ਹਰੇਕ ਕੰਮ ਦਾ ਇੱਕ ਸਮਾਂ ਹੈ। ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਅਜੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਇਹ ਸਮਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਲੋੜ ਇਹਨਾਂ ਦੀ। ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਜਵਾਨ ਭੈਣ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਉਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਕਿਹੜੇ ਵਕਤਾਂ 'ਚ ਵੀ ਪੈ ਵਕਤ ਪੈ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਹਾਂਗਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ 4 ਬੱਚੇ ਇਸ ਸਾਡੀ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ। ਬੋਲੋ, ਤੁਸੀਂ ਬੰਦ ਕਰ ਦਾਂਗੇ ਫੋਨ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਚਲਾਉਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਬੋਲਦੇ ਹਾਲੇਲੂਇਆ, ਹਾਲੇਲੂਇਆ, ਕਿੰਨੇ ਸਮਝ ਕੇ ਇਸ ਗੱਲ। ਹਰੇਕ ਕੰਮ ਦਾ ਇੱਕ ਸਮਾਂ ਹੈ, ਅੱਗੇ ਸੁਣੋ, ਅਤੇ ਹਰ ਮਨੋਰਥ ਦਾ ਜੋ ਆਕਾਸ਼ ਦੇ ਹੇਠ ਹੈ ਇੱਕ ਵੇਲਾ ਹੈ। ਹਰੇਕ ਮਨੋਰਥ ਦਾ ਇੱਕ ਵੇਲਾ ਹੈ, ਪੜੀਏ, ਇੱਕ ਜੰਮਣ ਦਾ ਵੇਲਾ ਹੈ, ਹਾਂਜੀ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਮਰਨ ਦਾ ਵੇਲਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਕੋਈ ਫਰਕ ਰਹਿ ਗਿਆ? ਕੋਈ ਰਹਿ ਗਿਆ ਫਰਕ? ਇੱਕ ਜੰਮਣ ਦਾ ਵੇਲਾ, ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਬੋਲੋ, ਜੰਮਣ ਦਾ ਵੇਲਾ, ਸਮਝ ਲਓ ਕਿ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਇੱਕ ਜੰਮਣ ਦਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਮਰਨ ਦਾ। ਤੇ ਜੇ ਮੰਨ ਲਓ ਅਸੀਂ ਇਹ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸ਼ਬਦ ਬੋਲ ਸਕਦੇ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ ਉਮਰਾਂ ਦੁੱਗਣੀਆਂ ਤੇ ਤਿੱਗਣੀਆਂ ਹੋਣ, ਚੌਗਣੀਆਂ ਹੋਣ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਸਮਾਂ ਹੀ ਆ ਗਿਆ, ਚਲੋ ਫਿਰ ਕੋਈ ਕਰ ਸਕਦਾ? ਕੋਈ ਮਾਂ ਨਹੀਂ ਸਾਥ ਦੇ ਸਕਦੀ, ਕੋਈ ਪਿਓ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ, ਮੌਕਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਸਕਦਾ। ਹਰੇਕ ਕੰਮ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੈ, ਫਿਰ ਜੰਮਣ ਦਾ ਵੀ ਸਮਾਂ ਹੈ, ਤੇ ਫਿਰ ਦੂਜੇ ਨੰਬਰ 'ਚ ਮਰਨ ਦਾ ਵੀ। ਕਿੰਨੇ ਸਮਝਦੇ ਆ ਵੀ ਜੰਮਣ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੈਗਾ ਤੇ ਮਰਨ ਦਾ ਪੱਕਾ ਹੀ ਹੈ? ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਭਾਵੇਂ ਸਾਡੀਆਂ ਕੋਠੀਆਂ ਹੋਣ, ਸਾਡੀਆਂ ਕਾਰਾਂ ਹੋਣ, ਸਾਡੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਹੋਣ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਦੇ, ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਤੇ 150 ਕਿੱਲਾ ਤੇ ਉੱਥੇ ਜ਼ਮੀਨ ਪਾਰ, ਤੇ ਮੈਂ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਤੇ ਉਹ ਜੀਤੂ ਨੂੰ ਕਦੇ ਵੀ ਨਾ ਮਰਨ ਦਿੰਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੰਨਾ ਰੱਬ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਉਹਨਾਂ। ਮੈਂ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਕੋਈ ਵੀ ਮਾਲਕ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਕਦੀ ਵੀ ਕਿਸੇ ਆਪਣੀ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਦੀ ਵੀ ਪੈਸੇ ਖੁਣਾ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦਿੰਦਾ। ਤੋ ਮੈਂ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ਬਦ ਰੱਖਦਾ, ਜੰਮਣ ਦਾ ਸਮਾਂ ਜੇ, ਮਰਨਾ ਸਮਾਂ ਜੇ। ਇਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਵਾਈ, ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਅੱਜ ਮੈਂ ਉਹ ਇੱਦਾਂ ਦਰਿਆ 'ਚ ਡਿੱਗ ਪਿਆ, ਉੱਥੋਂ ਨਿਕਲਿਆ, ਪਿੱਛੇ ਜੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਸੱਪ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਗੱਲ ਆਈ, ਉਦੋਂ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ। ਕਰਦੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਜੇ ਐਸੀਆਂ ਸੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਖੁਦਾ ਬਚਾ ਸਕਦਾ ਸੀ, ਤੇ ਫਿਰ ਅੱਜ ਕੀ ਗੱਲ ਸੀ? ਤੇ ਸ਼ਰਾਬ ਬੱਗੇ ਨਹੀਂ ਪੀਂਦਾ,
हर रोज ही पींदे है। ये मेरा ख्याल है भी सारी शराब ही बन गई इत्थे इस अंदर। मैं ये भी कहांगा भैन भरावो ज्यादा शराब ना प्यार ना रखिया करो, थोड़ा बच्चों ना भी प्यार रखिया करो, पत्नियों ना भी प्यार रखिया करो। की भला पे इन्हां नूं किन्ने पल अज ये बंदे नूं नहीं पता क्योंकि अगे भी पींदा सी, पर अज दा वक्त अज दा समा एक ऐसा ही सी, अज फराया ही सी कि ये बंदे ने इस उम्र विच इस जवानी विच किसी ना किसी बहाना बाजी विच इस तरीके से चले जाना। सानू ऐसा लगता है, सानू ऐसा लगन दिया कि बड़ा धक्का हो गया, बड़ा लगता भी है तो है भी है, है भी है। क्यों कि अजे बहुत छोटा मामला, ये लड़की जवान है, ये लड़की मतलब जवान है, बच्चे छोटे है, नौजवान बच्ची जो विधवा हो जाती है किसी ना गल करे तो मैं ख्याल है वास्ते भी जहर बन जाएगी। समझ नहीं आ सारे तो समझते, कोई टेंशन नहीं है, एडा फोल के गल दसन की लोड़ नहीं है। हरेक काम का समा, जमण का समा, मरण का समा, ये तंबू है, ये तंबू है, ये तंबू ने एक दिन पटना है, ये तंबू ने जाना है, ये तंबू भावे साड़ी 70 साल उम्र हो जाए, भावे 100 मेरी 70 साल है। मैं कहना अजे सानू रब ने इत्थे रखिया, फिर तो फिर कौन खड़ूगा सानू, फिर खड़ेगा तो फिर ओ ही ना जिन्हें मौका ही ठहराता साडा, और उन्हें साढ़े एक एक दिन गिने, एक एक दिन गिने। मैं मास्टर जी और ये गल करदा मास्टर जी जो कुछ बच्चों ने तेरे नाल पिछे काम किया मेरा विश्वास है ये इन्नी ईमानदारी ईमानदार बच्चा है, ईमानदारी ना किया होगा, वधिया तरीके ना किया होगा, तुसीं सलाघा भी इन्हां दी करोगे और जरूर करोगे, कदी फिर भी तेरे नाल मेरा मेल होया तो मैं तुसीं सलाघा ही करोगे। क्यों मैं ये भी सुनिया कि मास्टर जी होरां इत्थों तक कह दिता कि इत्थों दी ट्रैली लंघनी है जदों भी लंघे, मैंने पता मैंने किसी ने दस्या पै मार था अपनी मर्जी ना जिन्ने मर्जी दाने ला ले, एक किन्नी वधिया नहीं गल लगती उन्हां दी गल, एक को करदा वाला कोई नहीं, कोई नहीं करदा। मैं कहना निरा उन्होंने कहा नहीं, कई बार लोग कहते ही आ पर करके नहीं विखाते। मैं विश्वास करना भरी हजूरी बच्चे रब की हजूरी कि जे उन्होंने बोलिया तो सारा ही करना, मैं उन्होंने बच्चों की मदद करे, हर पक्ष से मदद करे, माँ प्यो मदद करेगा, भैन भरा मदद करे, हर पक्ष हो सकिया गल फील ना करे, हो सकिया मैं इन्हों का सेवादार सा, मैं इन्हों का प्रचारक हाँ, हो सकिया कि पक्का नहीं बोलन लगा, हो सकिया तो मैं भी जो मैं परमेश्वर कभी कभी मेरी मदद करे मैं जरूर भैन मारसा की मदद करा। मैं बहुत अमीर बंदा नहीं पर मेरा अंदर अमीर है, मैं इत्थे पर नहीं कीता, मैं एक या हो सकिया एनु समझ गया, मैं जरूर अपनी बेटी मारथा दी जरूर जिने जोगा होवांगा जरूर हेल्प करया करूंगा, छोटे बच्चों ये करया करूंगे। ये प्रभु की रजा है, हर बंदा, हर बंदा ये समझ ले कि जदों किसी दे भीड़ पैंदी है आओ रल मिल के उन्होंने बच्चों स्टैंड कर दो, आओ रल मिल के उन्होंने बच्चों जवान कर दो, परिवार कोई टेंशन ना लै कि परिवार टेंशन लेंगे भी वो कौन सी ये गल बोलने वाला बोलो, पर नहीं असी एक मसीहत तौर पर, मसीहत तौर पर, चर्च के तौर पर जरूर असी इस बेटी का जिन्ने जोगा मैं हाँ किने सहमत कोई नाराज नहीं। सो मैं तुहाडे नाल गल्लां रखियां साडा भाई जीतू इस धरती तो अज अपना सफर तय कर, अज इहदी इह जिहड़ी अलम उम्र सी इत्थों तक सी क्योंकि बाइबल बोलदी। मैं इह नहीं कह रहा कि एक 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 कुछ चंगा हो गया, नहीं नहीं नहीं, नहीं। मैं भी बच्चियां वाला सारियां कुछ वाला, पर मैनूं इह आ दुख बहुत है पर यह बाइबल बोलती है जमण का समा, मरण का समा, लाउण का समा, पुट्टे जाण का समा, गाउण का समा,
हसन का समा रो का समा इथे लिखा सारा। हाँ जी असी तंबू है, असी तंबू की मान दे। एक दिन तंबू पटना ये हौकिया का तंबू है, ये बीमारिया का तंबू है, ये कोरोना का तंबू है, ये हर अलाबदा का तंबू ये पता नहीं किदन पाड़ जाना। तो जब ये पाड़ गया फिर इन्हें कोई सीव नहीं सकता। तो जे सीवे इधर समझो जे सीदे उन्हें सीते भी है गए कि पता लग गया गल। उन्हें लाजर सीता लाजर कबर चो आवाज कम नहीं कर सकती। जे ओदी कृपा है तो आवाज करेगी भी, जे ओदी कृपा है तो आवाज कम कर सकती। पर लाजर आमीन लाजर कबर चो बाहर की आया नहीं कि थोड़ा खपड़ कहे ने वो खपन सने आया। मैं ज्यादा तुम दसा इतने ज्यादा टाइम ला देना ही इतने जनाजा हो गया भाई हुई कर जो इन्हों रब देगा वो शिक्षा देंगे। 15 मिनट लाउन 10 मिनट लाउन 20 मिनट लाउन अगला समय इन्हों क्योंकि साढ़े सेवक ने और असं उन्होंने सत्कार देना चाहते हैं आदर देना चाहते हैं। मैं इतने ता ज्यादा टाइम लाया कि सारे सारे ने इतने सुन लिया। मास्टर जी कोई टेंशन नहीं ता बंदा सी नहीं भाई भरा वेखो ये मेरा परिवार है घर मेरे को बैठा वा इन मकान से मैं जी तू तेरे निके निके बच्चे है फिर मैं तेरी बेड़ियां दा पंजवीं मैं छेवीं मेरे को पावे ए तंबू इथे आप गल कर रहे हैं तंबू ऐसे तंबू दी मान दे अच्छा सारे सुन लो दो मिनट बस बंद कर लगा। असि तंबू दी मान दे असि कच्चे घड़े दी मान दे असि फुल्लां दी मान दे असी बुलबुले दी मान दे। सारे बोलो असी बुलबुले दी मान दे। ए बुलबुला पता नहीं किदन एदा नहीं पता लगना तुहानू किसे ने नहीं पता लगना। हर बंदा जदों बच्चे पैदा करदा है मैं कई बार कहना वो मैं कहा ओ जीतू जा तू ना नशा करदा ठीक नहीं तेरे वास्ते गल ते इन्हें हस के गाह लंघ जाना। जैमसी दी करनी मैं कहना कदी कदी आ जा करो चर्च च आ जा करो इन्हें ये कहना सुनियो इन्हें कहना भाई जी मेरे छोटे छोटे बच्चे आ वो किदा पढ़ने। मैं फिर लगा गल कर अज कि पढ़ने असी सारे ऐदा ही हाँ नहीं जी साढ़े को चर्च नहीं जाया जाता साढ़े को बंदगी नहीं जाया जाता साढ़े बच्चे नहीं पालते आ नहीं। मैं कहना जो बंदा मर जाता फिर कौन बच्चे पालता दसो हूँ तुम तो हूँ कौन है फिर वह परमेश्वर ने बंदों के विचों नहीं बसना वह परमेश्वर ने बंदों के विचों नहीं बसना है तो जीतू दे बच्चों की तो वो पत्नी की मदद होनी। परमेश्वर बंदियां नूं हलीम करदा है परमेश्वर बंदियां नूं बहुत हलीम कर दिंदा है फिर बंदियां दे विच्चों दी ओह कम करदा सीधा डायरेक्ट परमेश्वर तुहाडे घर च आण के दथियां नहीं सुट के जाएगा बोरियां नहीं सुट के जाएगा। किन्ने समझ गए सारे इस गल ते आमीन बोलदे आमीन। गल्लां होईयां ने बिलकुल इदां दीआं ही ने ते असीं तंबू दी मानदे आं कच्चे घड़े दी मानदे आं असीं फुल्लां दी मानदे आं। जिहड़ा सा अंदर आया ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ ਇਸ ਧਰਤੀ ਦੀ ਡਾਕਟਰ ਕੋਈ ਪਾਸਟਰ ਉਹ ਸਾਹ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਲੈ ਆਵੇ। ਐਵੇਂ ਕੋਈ ਗੱਪਾ ਗੁੱਪਾ ਮਾਰੀ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਮਾਰੀ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਪਾਸਟਰ ਅੰਦਰ ਸਾਹ ਖੜ ਸਕਦਾ ਹੈ ਤੇ ਨਾ ਬਾਹਰ ਲਿਆ ਸਕਦਾ ਨਾ ਡਾਕਟਰ ਭਾਵੇਂ ਉਹਨੂੰ ਆਈ ਸੀ ਯੂ ਵਿੱਚ ਲਾਇਆ ਹੋਵੇ ਪੀ ਪੀ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇ ਪਰ ਉਹ ਡੁਪਲੀਕੇਟ ਸਾਹ ਪੈਸੇ ਪੈਸੇ ਆ। ਮੈਂ ਕਹਾਂਗਾ ਅੱਜ ਕੋਈ ਡੁਪਲੀਕੇਟ ਸਾਹ ਰਿਜਨਲ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਹੁਣ ਕੋਈ ਧਰਤੀ ਦੀ ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ ਕਿ ਇਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਜਗਾਏ ਇਹਨੂੰ ਦੱਸੇ ਵੀ ਤੂੰ ਚੱਲਿਆ ਕਿੱਥੇ ਤੂੰ ਕਿੱਧਰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਇਹ ਹੁਣ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਗੱਲ। ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਲੰਮਾ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰਾਂ ਭੈਣਾਂ ਭਰਾ ਮੈਨੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣਾ ਹੈ ਛੋਟੇ ਦਿਨ ਨੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਹੀ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਸੁਣੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹ ਅੱਜ ਦੱਸਿਆ ਹਰੇਕ ਕੰਮ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੈ ਜੰਮਣ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੈ ਮਰਨ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੈ। एक दिन जमना बंदे एक दिन मरना है वो ये नहीं कह सकता उन्हें यह नहीं पता मैं सारा काम करके ही जाना मैं अपने बच्चे ब्याह के जाने मैं अपने घर बना के जाने जा अपने बच्चे नौकरियां लवा के जाने। ओहो हो ये गल खत्म उन्हें नहीं पता ये कह सकता भी आ करूंगा खोरे इस बंदे के अंदर किनिया दलीलां सी वड्डे मुंडे का की करूंगा छोटा मुंडा जरा तिना चौ महीने का ओदा की करूंगा ਵੱਡੀ ਕੁੜੀ ਦਾ ਕੀ ਕਰੂੰਗਾ ਛੋਟੀ ਕੁੜੀ ਦਾ ਕੀ ਕਰੂੰਗਾ। ਕੱਲ ਪਰਸੋਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੰਘਿਆ ਛੋਟੀ ਕੁੜੀ ਕਹਿ ਗਿਆ ਫੁੱਲੀ ਜੀ
मैं उन्होंने पता ही भाई ने गया उन्हें बाजा मारे भाई भाई मैं की गल होगी रुक जाओ भाई जी तू नाल सी मैं दसो इन्हें तो जन्मदिन है अज ये भाई जी नाल गए उ प्रार्थना मैं हूँ अज चढ़िया तीन बार इतने मैं नहीं चढ़ता क्योंकि उत्थे मैं औखा होंगे मैं तेरे न गल करदा भाई जी होर ने खलो के अपनी कुड़ी दे वास्ते प्रार्थना करवाई दान दिता जीवदा बंदा बड़े कम कर सकता जन्मदिन मना सकता घर बना सकता आमीन घर बना सकता ब्याह कर सकता ना सकता आप पर जो मरदा पर आप ना होंगे आओ दुआ करें सत्य जिंदा परमेश्वर तेरा शुक्र कर दे तेरा धन्यवाद कर दे मैनू जो भी अक्सर तू समा दिता मैं कुछ दुनियावी गल्लां रखियां रूहानी गल्लां रखियां और किन्नियां रखियां प्रभु मैनू भुल गई पर मैं दुआ करदा है इस घर ते इस परिवार ते इन्हां बच्चियां ते भैन मार्था ते छोटे बच्चियां ते भाई तीरे होरां ते भैन मिंदो होरां ते उन्हां दे परिवार वास्ते और नगर मोहल्ले वास्ते जिहड़ा इन्नी परेशानी च है मास्टर जी होरां वास्ते भाई कद्दे होरां वास्ते और मेरी दुआ है खुदावंद तू सब नू हौसला सब नू तसल्ला सब नू शांति दे सब नू आनंद दे सब दी मदद कर और ये जाने कि असि इस धरती के पुराने मुसाफर हैं परदेसी हैं असि एक दिन धरती तो चले जाना पता नहीं कितने चले जाना तो दुआ करते हैं इस भाई नीतू की रूह तू अपने हथा च रखी और संगत करनी चाहिए प्रार्थना जुटना चाहिए कभी वहमां च कभी शक्कां च कभी बिलकुल नहीं पैना और ऐदां दे काम असी कई बार करदे हैं सो मेरी दुआ है परिवारां नूं आए रिश्तेदारां नूं मास्टर जी होरां नूं और जिन्हें भी जी आए सब हौसला तसला और शांति दे अजे नाले वाले वास्ते माता दे भैन भरावां वास्ते पिता वास्ते आए जो पिछ नाल उन्हें भैन भरा आए ने सब नूं अपनी कृपा विच रखी हौसला दें तसला दें शांति दें हुण असि इस बच्चे नूं विद्या करन वास्ते जा रहे हैं और उस जगह जाण च मदद करें साडी सहायता करें कोई भी दिक्कत कोई भी सब नूं मुश्किल ना आवे सारे भैन भरावां ने वचन सुनिया इत्थे जरूर गौर करन जरूर अमल करन यीशु मसीह दे नाम च मंगदे आमीन आमीन तुसीं बोलांगे हालेलुया हालेलुया सारे बोलण हालेलुया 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 देखो तुसीं बहुत अच्छे तरीके नाल पवित्र बाणी सुनी है मेरियां गल्लां नहीं सुनियां तुसीं बाणी सुनी है हुण तुसीं चुप करके चलो आओ चुकण वाले Yeah.
ज्यादा आज्ञाकारी, ये आज्ञाकारी करांगे तो बहुत सोहना लगेगा, अगर असि आज्ञाकारी नहीं करांगे तो वो सोहना नहीं लगता। तो मैं बेनती करता है कि हुण थोड़ा बैठ जाओ, जरूर बैठो, मैं बेनती करता है, एक दिन का रोना नहीं है, ठीक है भैन जी बैठो, थोड़ी आदर करो, भैन जी बैठ जाओ, बैठो बैठो। हालेलुया। आओ सी अपने पास्टर रोनी जो अजनाले तो ने सेवक ने वो सेवा करते हैं, असं उन्होंने समा दें और इस समय के मुताबिक दुखदायक कहानी के समय के मुताबिक वो जिन्ना समा भी ये गल करनी चाहते हैं पवित्र बाइबल चो कर सकते। अगला समा उन्होंने चाहते कि बैठना शुरू करो, जे जे कोई खड़ो के खुश है तो कोई टेंशन नहीं। हाँ जी, सो असी पवित्र वचन चो दो जगह तो पढ़ लगे हैं, प्रभु तुहानू बरकत देवे। उस तो बाद असी 5-10 मिनट बहुत ज़्यादा लंबा समा नहीं लेना। असा सबना ने मरना ही है, पानी वर्गे हाँ, जो धरती उत्ते डोलिया जाता है, जो फिर संभालिया नहीं जाता। परमेश्वर किसी की जान नहीं लेंदा, पर ओ उपाओ करता है जो उसके कढ़े हुए उस को मूलो ना कढ़े जान। आमीन। एक लिखत असा होर पढ़नी है। मैं तुहानू सच सच आखदा हाँ, जो मेरा वचन सुनदा उसकी प्रतीत करदा है, जिन मैनू कल्या सदीपक जीवन उसदा है। आमीन। और उस उत्ते सजा का हुक्म नहीं हुंदा, सगो वह मौत तो पार लंघ के जीवन विच जा पहुंचदा है। खुदा दे कलाम उत्ते खुदा की बरकत होवे। आमीन। सो पैन भराओ, बजुर्गों ने गल रखी आ कि हर काम का एक वेला है। आप उत्थे सिख के आए हैं, एक जम्मन का वेला ते एक मरन का वेला है। लेकिन मैं जिहड़ी गल कर लगा वह जम्मन ते मरन दे विचकार दी गल कर लगा। हर इंसान इस धरती दे उत्ते पैदा हुंदा आ, जम्मदा आ, उस तो बाद उहदी मौत हुंदी, लेकिन उहदे विचकार प्रभु मौका दिंदा है। प्रभु हरेक इंसान नू चाहुंदा आ कि उह इस धरती तो इदां ही ना चलिया जावे। बाइबल ग्रंथ च लिखिया आ कि प्रभु किसे गुनाहगार दी मौत नहीं चाहुंदा, बल्कि हर इंसान नू मौका दिंदा आ कि उह तौबा करे, प्रभु ते भरोसा रखे, निश्चा करे और प्रभु यीशु मसीह दे नाम च बपतिस्मा लवे, ते फिर वह बचाया जाएगा। हालेलुया। इसलिए भैन भराओ, ये साडा भाई इस धरती तो चला गया आ, अज ये जनाजा इहदे लई नहीं आ, असी जिहड़े जिउंदे आ ये वचन उन्हां दे लई आ, क्योंकि वेखो इन्हें किन्ना मन च अपने बच्चों के प्रति सब कुछ धारिया होगा कि मैं अपनियां बेटियां नूं इदां दा पढ़ाउणा आ, करना आ, वह करना आ, घर बारे सब चीज़ां बारे, लेकिन इस बंदे नूं ये नहीं पता कि मैं इस धरती तो चलिया जाना है। इसे तरह ही साढ़े नाल आ, असी सोचते हाँ कि असी अपने बच्चों को बहुत ज्यादा पढ़ाना, उन्होंने डॉक्टर बनाना, उन्होंने आ करना ये करना, वधिया घर बनाना आ, लेकिन सानू पता ही नहीं आ कि असी केड़े वेले इस धरती तो चलिया जाना। बिल्कुल। क्योंकि बाइबल चो असी पढ़िया आ हर इंसान ने मरना है, असी पानी की तरह है, पानी धरती से डोल दिता जाए वह दोबारा इकट्ठा नहीं किया जा सकता, और इदा इंसान की मौत आ, लेकिन जरूरी आ कि जम्मन ते मरन दे विचकार दा जिहड़ा वेला प्रभु सानू देंदा आ उहनू असी सांभ लईए। हालेलुया। क्योंकि यूहन्ना दी इंजील चों असां पढ़िया, उहने कहा जिहड़ा मेरे ते निश्चा करे, विश्वास करे, उह हलाक ना होवे, सदा दा जीवन पावे। अगर असी इह चाहुंदे आ कि मरन तों बाद वी बंदा जी उठे, क्योंकि हरेक इंसान नू सब तों पहले इह सोचना चाहीदा कि मैं जिस परमेश्वर नू मन्नण डिया, जिहदे मगर चलण डिया वां, जिदे मगर मेरा परिवार लगा आ, वह की तसली कहड़ी चीज की देंदा है। क्योंकि यीशु तसली देंदा आ कि तुसी मरन तो बाद भी नहीं मरोगे, सगो जी उठोगे। क्योंकि उन्हें कहा जदों मैं आवांगा कबरां दे मुंह की हो जाणगे, ते असी जी उठना है। और इहदा सबूत साडे युग दे नबी ब्रदर ब्रानम ने दिता है। कोई नबी अज तक उत्थे नहीं पहुंच सकिया जिथे ब्रदर ब्रानम गया है। कोई नहीं जाके वेख सकिया कि हाँ मेरी पत्नी किथे चलेगी, मेरा परिवार किथे चले गया, मेरा बेटा, मेरी मेरा पति किथे चले गया, पर प्रभु ने उन्हें दिखाया, उसकी बेटी दिखाई, उसकी पत्नी दिखाई।
और उत्थे जाके वेख के आया ते ओदी पत्नी ने ओनू तसल्ली दिती, तू धरती ते क्यों रोना आ, वेख असी इत्थे आराम दी जगह च आ। और ओदी बेटी जिहड़ी 6-7 महीने दी मरी सी, उत्थे ओनू जवान 18 साल दी दिखाई गई। और ओने कहा, पापा वेख मैं इत्थे जवान आ। ओने कहा, तू ते छोटी सी जदों मरी सी। ओने कहा, इत्थे कोई बुजुर्ग नहीं, कोई बच्चा नहीं, सब की आ जवान आ। मेरा थोड़ियां जिहियां गल्लां रखण दा मतलब यह है कि साडा भाई यह मौका गवा बैठा है। इहदे कोल मौका सी जम्मन ते मरन दे विचकार के प्रभु नूं कबूल करदा, और उस तो बाद फिर बाकी परिवार ने यह तसली हुंदी कि असीं एक दिन जाके अपने परिवार नूं मिलांगे। सही बात है, यही चीजा साडे लई आ। सानू भी पता नहीं, हो सकदा है अज मैं बड़ी वारी यह गल बोली आ कि अज मैं किसी दा जनाजा पढ़न दिया, भलक नूं मेरा किसी ने पढ़ना है। बिल्कुल, जे प्रभु आउण च देरी लाउंदा ते जे प्रभु आ जांदा आ, सानू पता है असीं अज ही उठाए जाणा है। बिल्कुल बिल्कुल, फिर जनाजियां दी लोड़ नहीं पैणी। सही बात, इस लई पैन भराओ जिदा बजुर्गां ने उत्थे दस्या आ कि एक जम्मन दा वेला, एक मरन दा वेला आ, उहदे विचकार दा वेला इह आ, ते उह समां अज आ, उह समां हुण आ। क्योंकि बाइबल च लिखिआ, जे तू अपने दिल नूं सख्त ना कर, जे तू अज ओहदी आवाज नूं सुणदा है ते अपने दिल नूं कठोर ना कर, सगो जो प्रभु कहिंदा है सानूं उह गल मन लैणी चाहीदी है। अगर किसे ने प्रभु नूं अजे जीवन नहीं दिता, कोई भैण आ, कोई भाई आ, कोई बच्चा आ, कोई बजुर्ग आ, ते अज इह सिख्या मिलण दी है कि सानूं प्रभु नूं अपना जीवन दे देना चाहीदा, क्योंकि जम्मन दे मरन दे विचकार दा समां जिहड़ा प्रभु सानूं दिंदा है। इस लई वेखो भाई ने की कुछ सोचिआ। मैं दस रहा सी बजुर्गां नूं, मैं कहा किसे सेवक ने गल दसी सी कि एक बंदा सी, ओह विचारा अथड़ी लगा सी किते, और मर गया विचारा, इस धरती तो चला गया। और ओहदी पत्नी जिहड़ी सी ओह लोकां दे घरां च गोया सुट के टाइम पास करदी सी, ओहदे 2 बच्चे बिल्कुल छोटे सन, लेकिन ओह इदां दा मसला होया कि ओह मां भी मर गई, और उहनां दे कोई रिश्तेदार आए, ओह 2 बच्चिआं नूं लै गए। जदों लै गए ते एक बच्चा इंजीनियर बनिया, एक डॉक्टर बनिया। मैं दस रहा सी भी ये प्रभु दा कोई प्लान इदां दा आ कि हो सकदा आ कि जो दा मां बाप जिंदा रहिंदा ते ओह भी उन्हां वांगू आथड़ी लगदे जां गोया सुटदे जां दिहाड़ी दप्पा करदे, पर प्रभु ने वेखो उन्हां दी किस्मत च की लिखिया सी कि एक इंजीनियर बनिया, एक डॉक्टर बनिया। इस लई जो प्रभु करदा आ ओह साडे भले लई करदा आ। अगर मरियम मार्था दा भरा मरिया ते भले लई होया उन्हां लई। मैं दस रहा सी ओह कल्ला हिरख करनी सी आया यीशु, ओह दसन आया सी कि जीवन भी मैं आ ते सब कुछ मैं ही आ। सही बात, हालेलुया। उन्हें कहा नहीं क्यामत ते जून मैं आ। इसलिए भैन भराओ जेड़ा मसीह च होके जांदा आ ओह मरदा नहीं, ओह सौंदा है। सच है, एक दिन जागेगा। उन्हें आउणा आ, उन्हें जाग उठना आ, जी उठना आ, और यीशु दे नाल जाना है। हालेलुया। इसलिए भैन भराओ असीं इह ना घमंड करिए कि हां मैं अजे बड़े साल जूणा आ, कोई गल नहीं मैं तौबा कर लूंगा, अजे बड़ा वेला आ। और सेवकां नूं ते हमेशा ही लोक यही आंदे इन्हां दा काम ही इहो आ। ये सच है, इदां बोलदे ने लोक, इन्हां दा काम ही इहो आ। ते जिहड़ी प्रभु ने सानूं ड्यूटी लाई असीं उही बोलणा, असीं कोलों थोड़ी बोलदे आ। यीशु ने सेवा ही इत्थों शुरू कीती, तौबा करो क्यों जो स्वर्ग दा राज नेड़े आया। रही भी ते उही बोलदे आ, असीं कोई अपनी गल थोड़ी बोलदे आ। इस लई भैन भराओ बड़ा मन दे अंदर दुख भी आ कि ये भैन मार्था दा जीवन साथी इस धरती तो चले गया वा, और ये समा नहीं सी, पर समय प्रभु दे हाथ च आ। बंदे दे हाथ विच कुछ नहीं है। सही बात, पर उन्ने इन्हां समयां दे विचकार, जम्मन ते मरन दे विचकार प्रभु सानूं मौका दिंदा है। इस मौके नूं गवाओ ना भैन भराओ, इस मौके नूं सांभो, प्रभु दे नेड़े आओ, प्रभु नूं कबूल करो, उन्नू मुक्तिदाता स्वीकार करो। क्योंकि वचन च लिखिआ जिहड़ा हिरदे तों मन लैंदा आ, मूंह तों इकरार करदा आ, प्रभु ओनू सदा दा जीवन दिंदा है। इसलिए खुदा तुहानू बरकत देवे, आशीष देवे। जिहड़े लोक प्रभु नू मन के ओहदे तों पछां भी होए ने, अज उहनां लई भी मौका आ कि दुबारा मुड़ आउण, क्योंकि जिहड़ा मुड़ आउंदा आ प्रभु ओहदे ते रहम करदा है। इसलिए जरूरत है कि असीं अपने मुक्तिदाता यीशु मसीह नू कबूल करिए, क्योंकि ओह आया ही तुहाडे ते मेरे लई सी। इसलिए ओहदी मौत नू ऐदां ना गिणीए कि जो वड्डा दिन आया उदो आखना हाँ साडा यीशु आ, ते अगो पिछो जो तौबा दी वारी आई उदो पिछा हो जाना। नहीं भैन भराओ, असी प्रभु नू अपना मुक्तिदाता स्वीकार करिए, तां जो फिर सानू तसली होवे
जिदा ब्रदर ब्रानम नूं इन्नी तसली मिली, उन्हें अपनी बेटी नूं वेख के आया, पत्नी नूं वेख के आया, और उन्हें कहा जाके धरती ते तू लोकां नूं दस तारीफ, तू अफसोस ना कर, वेख असीं इत्थे आराम दी जगह च आ। और ये तसली हर एक दे कोल नहीं आ, ये उन्हां दे कोल आ जिन्हां को परमेश्वर दा वचन आ। उहदे तों अलावा होर किसे को तसली नहीं है। इसलिए भैन भराओ, खुदा तुहानूं बरकत देवे, आशीष देवे, और खुदा बजुर्गां नूं भी संभाले जिन्हां ने तुहानूं दस्सिया कि एक जम्मन दा वेला, एक मरन दा वेला आ, और मैं उहदे विचकारले समय नूं लिया कि तौबा दा भी एक वेला जो जे मौका खंझा लिया तो मुड़ के साडे को समा नहीं है कि असीं प्रभु नूं जीवन देईए ते हाँ असीं सदा दा जीवन पा सकीए, क्योंकि सदा दा जीवन किसे को नहीं है सवाए यीशु मसीह तो। प्रभु तुहानूं बरकत देवे, बाकी दा समा बजुर्गां दे कोल। आओ असीं सारे दुआ करदे हां। खुदावंद अपने सेवक नूं बहुत बरकत दे जिन्होंने बड़े विस्तार दे नाल तुहानूं विचकार ये गल रखी है, जम्मण दा ते मरण दा ते विचकार तौबा दा है, विचकार परमेश्वर दा है, विचकार असी वचन नूं पूरा करना है। अगर असी वचन पूरा नहीं करदे इस तरीके तो ऐदा ही चले जाने। तो बाइबल लिखिया दुष्ट दी मौत ते मैनूं कोई खुशी नहीं। आओ दुआ करिए। सच्चे और जिंदा परमेश्वर तेरा शुक्र करते हैं, तेरा धन्यवाद करते हैं। तो अपने सेवक पास्टर रोनी जी बहुत बरकत दी है जिन्होंने इस साढ़े नगर के जनाजे विच थोड़ा सेवा ली है। तो अपने बंदे नूं उन्हां दी सेवा नूं, उन्हां दी कलीसिया नूं बहुत बरकत दे। जिन्हें अज इत्थे प्रचार होए उन्होंने सारे ने सुनिया, असीं दोबारा दोबारा उन्हें रिपीट नहीं करना चाहते, क्योंकि सब सियाने खड़े ने, सब सियाणियां भैणां बैठियां। तो बाइबल बोलती है और जब बंदा जमदा मरदा उस तो बाद उहदा न्याय, बाइबल बोलती है मरन तो बाद न्याय। और बाइबल ये जो भी बोलती है कभी कट नहीं हो सकता, दुनिया अपने तौर पर कोई कट दे तो कट दे, क्योंकि मरन तो बाद न्याय। और ये बाइबल बोलती है। बहुत लोग कहते आ जग मिठा, अगला किन्ने डिठा, अगला डिठा तो बंदे ने नहीं वेख्या, पर बाइबल बोलती है अगला बन्ना लाजर बारे। ऐ खुदा मेरी दुआ है अज धरती ते जदों कोई मरदा है, चाहे कोई बुजुर्ग मरदा है जां कोई नौजवान मरदा है, उस तो बाद असी बहुत ऐसे ऐसे काम करदे हां जिहड़े रब नूं पसंद नहीं। असी पर भांडे देने हां, भांडे खुंडे नूं मरिया हुंदा, भांडे उहदे घर च ही पए हुंदे आ, बड़े असी ऐदां दे काम करदे हां। कई वार असी कोई परेशान ना होवे जो मैं बोलन लगा, कई लोग चौथे करदे हां, आप अपने धर्म के मुताबिक वो कर सकते हैं, मगर असी भी कई बार करते हैं। कई बार उस तो बाद असी मुरदियां दी रजाइयां देने, उस तो बाद असी मुरदियां दे मंजे देने, उस तो बाद असी मुरदियां नूं जुत्ती देने, उस तो बाद असी ऐसे ऐसे काम करते हैं। जदों बंदा मर जांदा है दसवें ते ताजी सुची कहिंदे सुची रोटी कढो, मुरदे नूं पहुंचाउणी है, कोई मुरदे नूं चीज नहीं पहुंचनी, कोई मुरदे नूं पैसा नहीं पहुंचना। जे मुरदा इस तरह दे शराब पींदा है जां फीम खांदा है जां चिट्टा खांदा है, इस तो मरन तो बाद कख नहीं उहनूं मिलना, रोटी तक सवेर दी एक मेरा ख्याल चाह तक नहीं पीती है बंदे ने। तो मैं दुआ करदा है मरन तो बाद रोटी नहीं पहुंचनी, मरन तो बाद रजाई नहीं पहुंचनी, मरन तो बाद तलाई नहीं पहुंचनी, मरन तो बाद कुछ भी नहीं पहुंचना। ते अज किन्ने लोकी वहम च ने, वो कहिंदे फलाने दिन मैनूं सुपना आ गया सी तो उन्हें रोटी मंगी है, हुण मैं आ करना है, और फलाने दिन उन्हें आ मंगिया वो ते इत्थां आ गया, ऐनू आ गया। कुछ नहीं हुंदा, बंदा मर गया, रूह टिकाने चले गई, मिट्टी मिट्टी च चली गई है, असीं मिट्टी नूं मिट्टी दे हवाले देना आए हां। ऐ खुदा मेरी दुआ है, बाइबल बोलदी है रसूलां दे करतब तीन बाब दी 19 आयत, इसलिए तौबा करो मुड़ो ताडे पाप मिटाए जान ते स्वर्ग तो ताडे आसे सुख दे देना। ये प्रचार मुकना नहीं, 6 घंटे तक भी बोल सकने हैं, पर असी समय नूं बाइबल लिखा समय नूं लाभदायक जानो दिन पूरे। फिर पर असी परिवार वास्ते दुआ करते हैं, भैन मार्था वास्ते दुआ करते हैं, उहदे बच्चियां वास्ते दुआ करते हैं, भाई तेरे होर वास्ते दुआ करते हैं, उन्हें पत्नी वास्ते दुआ करते हैं, भाई जीते भैन भरावां वास्ते दुआ करते हैं, भाई जीतू के रिश्तेदारों वास्ते दुआ करते हैं, भैन मार्था के रिश्तेदारों वास्ते दुआ करते हैं,
भैन मारथा के हौसले वास्ते दुआ करते हैं, ते ओदी पालना पोषण वास्ते दुआ करते हैं, ओदे बच्चों की पालना पोषण आने वाले समय में तेरे हाथ में है। ओ मेरे खुदावन, कोई बंदा साडा बोझ नहीं लै सकता इस धरती से, पर जिन्हों तू इस्तेमाल करना फिर लै सकता, ओदे को तो दवा सकता है। और खुदा बाप मेरी प्रार्थना है इस बंदे की अज सम आ चुकया सी, एदे विच आपां कह सकने हो बच्चा जवान सी, अजे बड़ी लोड़ सी, पर सम आ चुकया सी, एदे विच कोई किसी का कसूर नहीं है, किसी का भी कसूर नहीं, कोई कढ़दा रहा तो वह कोई वक्री गल है, किसी का कसूर नहीं, ये समा ही आ चुकया सी। समा जदों आ जाता है, मैं उत्थे बोलिया कि साडा सोना, साडा चांदी, साडे पैसे, साडे बच्चे, साडा माल, साडे ट्रैक्टर, साडियां ट्रैलियां, साडा सोना, साडे जिन्ने पाए इंग्लैंड फलैट बच्चे बैठे होण, वो साडा कोई भी साथ नहीं दे सकते, उन्हां दा पैसा काम नहीं आ सकता। बाइबल लिखिया उस टाइम ते तेरा सोना, तेरा चांदी, तेरे बच्चे तेरा साथ नहीं दे सकते। जदों मौका आ गया एक भी पैसा साडा उधर नूं लग नहीं सकता, क्योंकि लगना ही नहीं, कम समा मुक गया। सो समा मुक गया तो फिर कम ठीक ही है, असी तेरे अगे कुछ लड़ाई नहीं कर सकते, तेरे नाल झगड़ा नहीं कर सकते, जे करांगे तो घाटे च जावांगे। सो मेरी दुआ है सारे जी जिन्हें पिछे आपां बैठे हैं सारे आए ने, हौसला तसला शांति दे, यीशु मसीह दे नाम च मंगते हैं, आमीन। आए साडे बाप जो तू समान पारे, तेरा नाम पाक मन्या जावे, तेरा राज आवे, तेरी मर्जी जिदा समान ते पूरी हुंदी है जमीन ते भी होवे, साडे रोज को रोटी अज सानू दे, साडे कसूर सानू माफ कर, सानू जमैश ना पा, सो घबराई तो बचा, क्योंकि बादशाह कुदरत जलाल हमेशा तक तेरा, आमीन। विश्वास करदे हां सारी प्रार्थना सुनिया कबूल कीता, और आ, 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 कई बार बुजुर्ग मरदे हैं उस तो बाद लोकी मत्था टेकदे हैं, मन तो बाद कोई मत्था नहीं, जीवंदियां नूं मत्था टेको, जीवंदियां नूं पैसे दो, जीवंदियां नूं दवाई दो, जीवंदियां नूं नवालो, जीवंदियां दी सेवा करो, मरन तो बाद कोई मिट्टी नूं मत्था टेकन दी लोड़ नहीं, कोई ढेरी नूं मत्था टेकन दी लोड़ नहीं, यीशु मसीह दे नाम च मंगते हैं, उच्ची बोलांगे हालेलुया, उच्ची बोलांगे हालेलुया। ते बाकी दा समा जड़ा है मंजी चुकन वाले I'm not afraid to die।
प्रार्थना में तेरे पाक नाम यीशु मसीह मंगते हैं। आमीन।